ओह! मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखो, हम मिट्टी उठा रहे हैं अपनी स्क्रीन के साथ। आप इसका नाम बताओ मुझे कमेंट में, ये क्या चीज़ है? और देखो, ये कैसे मिट्टी निकालती होती है, आप देख ही सकते हो। कितनी बढ़िया चीज़ है ये, बहुत बढ़िया है ना? जल्दी जल्दी कमेंट्स में बताओ। और ये देखो, ये हम दूसरी क्रेन लेके आ रहे हैं। इसके साथ जाके वहाँ से मिट्टी उठाएंगे, आप देख ही सकते हो। ये कितनी बढ़िया चीज़ है। जल्दी जल्दी लाइक सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो। हो सकता है कि आपको भी ये मिल सकें। देखो, यहाँ पे एक ट्रैक्टर है, जिसको वहाँ पे खड़ा कर दिया है और अब हम ट्रक लेके जा रहे हैं। इसको भी हम यहाँ पर खड़ा कर देंगे। अब और भी चीज़ें हैं, इसको ले जाते हैं फिर से अंदर और इससे मिट्टी उठाएंगे। देखो, इससे अब हम मिट्टी उठा रहे हैं, देख ही सकते हो। मिट्टी कितनी बढ़िया तरीके से उठ रही है। और देखो, यहाँ पे हमारे पास ट्रक है, इसको हम लेके जा रहे हैं। इसको यहाँ पे खड़ा कर देंगे, देख ही सकते हो। यहाँ पे सारी चीज़ें खड़ी हैं। ये हमारी क्रेन खड़ी हुई है, देखो कितनी प्यारी क्रेन है। वाओ, ब्यूटीफुल। यहाँ पे ये हमारा ट्रैक्टर है, देखो कितना बढ़िया ट्रैक्टर है, कितना क्यूट है, देख ही सकते हो। यहाँ पे ये हमारी क्रेन है। देखो ये कैसे आवाज़ निकालती है, वाओ कितनी बढ़िया है ना। ये देखो, पाम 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 पाम, ये देखो ट्रक, कितनी बढ़िया चीज़ है ये, देख ही सकते हो। कितनी प्यारी आवाज़ है इसकी। वाओ, ट्रक 410 410, वाओ कितनी बढ़िया चीज़ है ये देखो। इससे अब हम मिट्टी यहाँ से निकाल रहे हैं। इसका नाम जल्दी जल्दी कमेंट्स में बताओ, इसको क्या कहते हैं? 1 2 3। नहीं बता दिया तो ठीक है, नहीं बताया तो गलत होगा। मुझे क्या पता आपने क्या बताया है। चलो, देख ही सकते हो यहाँ से कैसे मिट्टी निकाल रहे हैं इससे, ये कितनी बढ़िया चीज़ है। वाह। और उसके बाद यहाँ से हम मिट्टी खुदाई कर रहे हैं, इससे हम इसके अंदर से मिट्टी उठाएंगे, ये बड़े बड़े रोड़े इस क्रेन की मदद से, और इसको बाहर फेंक देंगे। ये देखो, हमने उसको बाहर फेंक दिया है। अब हम ये बड़े वाला पत्थर उठाने की कोशिश करेंगे, देखते हैं ये क्रेन उठा सकती हैं या नहीं। देखो, क्रेन कितनी मुश्किल हो रही है। देखो, ये सारी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, ये ट्रक, और यहाँ पे सारा माहौल है, आप देख ही सकते हो। कितनी बढ़िया बढ़िया चीज़ें हैं। वे देखो, हमारा ट्रक, हमारी ट्रैक्टर वगैरह सब कुछ यहाँ पे खड़ा हुआ है, आप देख ही सकते हो। वाओ, जल्दी जल्दी लाइक सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। वाओ, बहुत बहुत अच्छी चीज़ें हैं ना। बच्चों बताओ, कैसी हैं चीज़ें, अच्छी हैं या नहीं? इसी भी हैं, ठीक है। ये देखो, यहाँ से हम इसको मिट्टी इसकी साइड पे कर रहे हैं, देख ही सकते हो। यहाँ से मिट्टी उठाते हैं, ये चीज़ मिट्टी उठाने के काम आती है, मिट्टी को खींचने में, आगे करने में। ये बहुत काम की चीज़ है, बहुत बढ़िया चीज़ है। इसका नाम आप बता सकते हो, जल्दी जल्दी कमेंट्स में बताओ। बहुत अच्छे बच्चे हो आप लोग। ये आप लोग मेरी वीडियो को लाइक भी करोगे और चैनल को सब्सक्राइब भी करोगे। जल्दी ही, ये बहुत अच्छी चीज़ है, जल्दी जल्दी काम कर रही है। आप लोगों को उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसलिए गुड बाय।